मालिक नमस्ते, लो बीड़ी पिलाओ, काम स्टार्ट करें। रुको जरा। जानते हैं मालिक, बिना बीड़ी के काम नहीं हो पाता है। चल बे, इसको उठाकर उधर रखो आप। साला हमारे ऊपर तू क्या कर रहा है? उधर दरवाजे का जाकर नाप ले। एक इंच से रह गया, वरना 56 इंच का निकल आता। कुछ खाया पिया करो। साला कौन सा मिस्त्री लेके आया है बे? काम का हम तो लेबर है खाली। साला इसे में काम करेगा वो इधर उधर घास कूद रहा है। काम बहुत कर लिए मालिक, चाय मंगाओ। साले तेरी तो मंगा लीजिए चाय, मंगा लीजिए मालिक। भैया ये लो, सबको चाय दे दो। साले तू हट साला, पूरा चाय ऊपर ले गया। कितना चाहिए तुझे? हमको तो 4 कप लगेगा मालिक।